हेलो किड्स। स्वागत है बच्चों आप सभी का हमारे एक नए वीडियो में। तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में आप सभी को 2D शेप के नाम बताएंगे और इन कलर से कलर करेंगे, इसलिए आप सब वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले जान लेते हैं इन रंगों के नाम। ये है बच्चों हमारा पिंक कलर, और ये है हमारा ग्रीन कलर। ये कौन सा कलर है बच्चों? ये है हमारा ब्लू कलर। ये है रेड कलर। येलो कलर। और ये है बच्चों हमारा ब्लैक कलर। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले टूडी शेप के नाम जानते हैं, फिर कलर करेंगे। ये है टूडी शेप। ये है हमारा लेफ्ट एरो। राइट राइट ट्रायंगल। राइट राइट ट्रायंगल। ये है हार्ट। क्या है प्यारे बच्चों? ये है हार्ट। ये है यल शेप। यल शेप। ये है मून। ये है ट्राइपाजोइड। ट्राइपाजोइड। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, कलर को फिल करते हैं। ये है हमारा पिंक कलर। पिंक कलर। पिंक कलर। ये है ग्रीन कलर। राइट राइट ट्रायंगल। ये है ग्रीन कलर। राइट राइट ट्रायंगल। ये है किड्स ब्लू कलर। ब्लू कलर। हार्ट। ब्लू कलर। हार्ट। ब्लू कलर। ये है रेड कलर। रेड कलर यल शेप। क्या है बच्चों? ये है हमारा यल शेप। यल शेप रेड कलर। फिर है हमारा येलो कलर। ये है येलो कलर। क्या है किड्स? ये है येलो कलर। येलो कलर मून। येलो कलर मून। ये है बच्चों हमारा ब्लैक कलर। ट्राइपाजोइड। ये है ब्लैक कलर। ट्राइपाजोइड। हेलो किड्स,
एक बार फिर से इन सभी 2D शेप के नाम जानते हैं। ये है लेफ्ट एरो, राइट राइट ट्रायंगल, हार्ट, एल शेप, मून, ट्राइपॉज़ोइड।